Yeah, hello students. We will continue with our poem. And today, in last class, we had completed the poem. Today, we have to discuss about the rhyme scheme and literary devices the poet has used. You see, rhyme scheme. When you go through the poem, you find the poet is not using any rhyme scheme. We don't find any line rhyming with the first line rhyming. Generally, it is happening that line rhymes with the another one. The first line rhymes with the third, second line with the fourth. Sometimes first with second and third with fourth. But it is not happening here. So that's why it is told that the poet is not using any literary device. It's written in free words. The poem is written in free words. Again, I am repeating, the poet is not using any literary device. He is she has written this poem in free verse. Now you come to the next part, the literary devices that she has used. First of all, assonance. I discussed assonance to coaching last Friday. Poaching. You see, to poaching. A repetition of long O sound. Here also. Does O sound. Long O sound. So here, assonance is here. Coaching at Friday, doors open mouth. Here also the same vowel sound is repeated. That's why she has used assonance. You see, consonance is also here. Consonance is also here, children. What do you mean by consonance? In last class I discussed. Again, I am discussing with you. Sorry. Consonants, its S and T sound. Young trees sprinting. Many children are spilling. S, S, T, T. So that's why S and T sound are used. That's why we can say the consonant literary device is used here. Now you come to the next point, repetition. What do you mean by repetition? Repetition means repetition of same word. All I did was smile. And smile. The same word is repeated. That's why repetition, the literary device, is used by the poet here. Again, you see, children, one more, the very important literary device is used here. What is it? It is simile. When the poet is comparing mother's face to late winter's moon. When she is comparing mother to a corpse, in both cases simile is used. That's why simile, the literary device, is used here. Students, I hope you understood the poem. I am going on your demand. I am going to give you something in Hindi also.
स्टूडेंट्स ये कविता स्टूडेंट्स यह कविता माय मदर एट 66 या मेरी माँ 66 साल इस उम्र इसके द्वारा लिखी गई है कमला दास के द्वारा लिखी गई है जो एक बहुत महान कवि भी थी। उन्होंने नॉवेल्स भी लिखे हुए थे और जनरली अपनी कविताओं में उन्होंने जो भी फील किया ह्यूमन इमोशंस को उन्होंने अपनी कविताओं में अपनी भावनाओं को डाल दिया है। अपनी भावनाओं को और अपनी फीलिंग्स को उन्होंने अपने एक्सपीरियंस को उन्होंने उसमें समाहित करने की कोशिश की है इस कविता में। कवि का कहना है कि जब वो कोचिंग जा रही थी अपने माता पिता के घर से कोचिंग के लिए जा रही थी रास्ते में कार से अपनी माँ के साथ उन्हें एयरपोर्ट पहुँचना था जहाँ से वो कोचिंग जाती। उन्होंने अपने माँ के चेहरे को देखा जब उन्होंने अपने माँ के चेहरे को देखा उन्होंने पाया कि माँ पूरी तरह से शांत दिख रही थी। उनका चेहरा डर हो चुका था पैर पड़ चुका था पीलापन था उनके चेहरे पर कोई भाव नहीं थे। माँ सो रही थी हल्की झपकी ले रही थी उनका मुंह खुला हुआ था। माँ के चेहरे की ऐसी दशा देखकर वे दुख से भर उठी उनके अंदर एक पीड़ा आ गई और उस पीड़ा में उन्होंने महसूस किया कि मेरी माँ एक लाश के समान एक डेड बॉडी के समान दिख रही है और इस समय बहुत ही दुख महसूस कर रहे हैं। निगेटिव फीलिंग उनके अंदर भर चुकी है। इस निगेटिव भावना को इस निगेटिव फीलिंग को वो अपने से अलग करना चाहती है। इसके लिए पोएट्स ने क्या किया वे उस चलती कार के बाहर देखना शुरू किया। जब उन्होंने बाहर देखा उन्होंने पाया छोटे छोटे ट्रीज जो है बहुत तेजी से भागते चले जा रहे हैं। क्या होता है बच्चों जब हम गाड़ी में बैठते हैं ट्रेन में आप बैठते होंगे बसेस में बैठते होंगे कार में बैठते होंगे आप देखते होंगे चीजें जो है ट्रीज जो है वो बैकवर्ड डायरेक्शन में तेजी से करती हैं भागती हैं ऐसा ही उन्हें नजर आता है। साथ ही उन्हें नजर आता है छोटे छोटे बच्चे नजर आते हैं जो अपने घर से बाहर निकल रहे हैं खेलने के लिए या अपनी लाइफ एंजॉय करने के लिए और बच्चों के चेहरे जो है खुशी से चमक रहे हैं वे बहुत ही खुश महसूस कर रहे हैं। ऐसे समय में पोएट दोनों वातावरण को कंपेयर करती हैं क्या कुछ उन्होंने देखा है अपनी कार के अंदर और क्या कुछ वे पा रही हैं कार के बाहर। एक तरफ जिंदगी है एक तरफ मौत है एक तरफ खुशी है एक तरफ दुख है एक तरफ जिंदगी जीने की चाह बनी हुई है एक तरफ जो डाउनफॉल हो रहा है उसे पॉइंट देखती है और उसे महसूस करती है। उसके बाद सिक्योरिटी चेकिंग जब होती है आपको भी सिक्योरिटी चेक वे अपनी माँ को एक बार और देखती हैं। जब माँ के चेहरे को देखती हैं फिर से उनके अंदर दुख घिर आता है और ये दुख क्यों है जब उनके चेहरे को देखती हैं उन्हें विंटर सीजन का चांद नजर आता है ग्रीष्म शरद ऋतु का जाड़े की ऋतु का चांद दिखाई देता है अपनी माँ के चेहरे में। जाड़े चांद जो है जिसे फुल ऑफ ब्यूटी कहा जाता है जो कामनेस प्रदान करता है लोगों को शांति शीतलता प्रदान करता है सुंदरता प्रदान करता है लेकिन यहाँ जो विंटर का चांद होता है जो शरद ऋतु का चांद होता है उस चांद की ब्यूटी तो होती है सुंदरता तो होती है लेकिन फॉग के कारण कुहासे के कारण कोहरे के कारण अत्यधिक ठंड के कारण मिस्ट के कारण क्या होता है वो ब्यूटी जो है वो सुंदरता जो है छुप जाती है जिसके कारण हम उस सुंदरता को देख नहीं पाते वो सुंदरता जो है समाप्त हो जाती है वो सुंदरता जो है ढक जाती है खत्म हो जाती है। यहाँ पर अपनी माँ की सुंदरता अपने माँ के चेहरे को उस विंटर मून से कंपेयर करती हैं वे कहती हैं कि मेरी माँ की सुंदरता भी इसी तरह समाप्त हो चुकी है। मेरी माँ जो कभी यंग हुआ करती थी आज एक विंटर मून की तरह वो एक डेड बॉडी की भांति प्रतीत हो रही है। उसके बाद उन्हें वो एक जो फैमिलियर पीड़ा जिससे वो पूरी तरह से हैबिचुअल है हमेशा वो पीड़ा उनके अंदर वो डर एक फियर जो है उनके अंदर हमेशा बढ़ता था
जब भी वे अपनी माँ से दूर होती थी या बिछड़ने का माँ से बिछड़ने का दुख उन्हें हमेशा वो भय होने से बताता था। आज क्या हो गया है, आज वो पीड़ा फिर से उनके अंदर भर गई है, वो डर फिर से उनके अंदर आ गया है। डर क्या है, डर है सेपरेशन फ्रॉम मदर, सेपरेशन एंड दैट इज परमानेंट। मदर से, माँ से दूर होने की पीड़ा आज उन्हें फिर से नजर आ रही है। वे फिर से अपने आप को बहुत दुखी महसूस कर रही है। उन्हें महसूस होता है कि मेरी माँ अब हमेशा के लिए मुझे छोड़कर जाने वाली है। हो सकता है ये अंतिम, हमारा ये अंतिम मिलन हो, आज के बाद हम ना मिले और इसके बाद मैं जब भी आऊँ तो मुझे ये माँ मेरी माँ दिखाई ना दे। एंड दैट्स व्हाई वो फियर जो है, परमानेंट फियर जो है उनके अंदर उनको घेर चुका है। बट अपनी माँ को वो खुश देखना चाहती है, वो जाते जाते अपनी माँ को ये दिखाना नहीं चाहती कि मैं तो रो रही हूँ, मैं तो दुखी हूँ, मैं सेपरेशन से भयग्रस्त हूँ। वे अपनी माँ को दिखाना चाहती है कि नहीं माँ, ये एंड नहीं है, ये लास्ट नहीं है, हम लोग फिर मिलेंगे, मैं जल्द ही तुम्हें मिलूंगी। और अपनी माँ को खुश करने के लिए, फिर से उन्हें सांत्वना देने के लिए वे अपनी सारी निगेटिविटी को, निगेटिव थॉट्स को या फिर कहें अपने दुखों को एक तरफ रखकर अपनी पूरी शक्ति को गैदर करके मुस्कुराते हुए अपनी माँ से, अपनी मुस्कुराहट दिखाते हुए अपनी माँ से कहती है, माँ मैं जल्द ही आपसे मिलूंगी। इसका मतलब है माँ हमें फिर मिले। सो द पोएम इज कम्प्लीटेड नाउ। आई होप यू अंडरस्टूड स्टूडेंट्स। नाउ योर होमवर्क इज टू राइट द समरी ऑफ द पोएम फर्स्ट एंड देन आफ्टर दैट वी विल हैव फ्यू क्वेश्चंस दैट विल। सो स्टूडेंट्स, आई हैव रिटन सम क्वेश्चंस फॉर यू। व्हाट इज द काइंड ऑफ पेन एंड ए दैट द पोएम फील्स, यू नो बेटर। The separation from a mother, you can elaborate it. Why are young trees described as sprinting? The next question for you, why has the poet brought in the image of the married children spilling out of their homes? The next question, why has the mother been compared to late winter's moon? The fifth question, what do the parting words of the poet and mother smile signify? What were the parting words? See you soon, Amma. And she smiled again and again. What do you think by it? And then give the rhyme scheme of the poem and the literary devices that the poet has used in this poem. I hope you understood it. Students, you do your homework. In next class, we will meet. And you can WhatsApp me whenever you are you find any trouble while going through the poem. And after doing your homework, you can send a snap.